ਚੱਲ हाँ जी भाभी अज आप रखन लगे अपनी नवी कुकड़ी रखांगे 15-20 अंडे थले आप वेखो लिया बठल अपना एक ना तूड़ी है बेकार हुई 15 क्वांट रखांगे 15-16 ज़्यादा नहीं होते 15-16 वाद होंगे एक बैठी मुर्गी इतनी अंडे चकड़ने सारे चार ते 4 8 मार दी ओए 10 हो गए तो इधर 17 अंडे रख दें तुरंत 7 ने कोई 17 आई ना बात नहीं बैंड कुट्टे करे दी क्या होगा भाई इधर लंबी होगी है ना आई भाई ने बंदी पाली तो भाई वीडियो बड़ी लम्बी होगी तो